देख सकते हैं, आप भी देखिए व्यूअर्स, इसका राइट पाँव अंदर की तरफ एड़ी कितनी ज़्यादा जा रही है कंपेयर टू द लेफ्ट। तो थोड़ा बहुत वेलकम फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर जीतू मिश्रा, एक्टिव प्लस से। आज मेरे साथ सुबिन है जो कि एक डिजिटल मार्केटिंग गाय है, और ये इसके साथ कोइंसिडेंट ये है कि इसने स्कूप वूप के साथ पहले काम किया हुआ है, और हमने भी स्कूप वूप के साथ एक वीडियो पहले की थी 2 साल पहले। तो सुबिन से पूछते हैं, सुबिन यहाँ पे क्यों आया है और क्या प्रॉब्लम है। Hi guys, so I had a back tension पीछे थोड़ा सा, और बैक पेन भी था। तो 2 साल से, एंड फ्रॉम 12th क्लास आई हैड अ इंजरी काइंड ऑफ थिंग। तो मेरे को बैक में बहुत स्ट्रेस था सिंस आई एम वर्किंग लैपटॉप में, तो थोड़ा पॉस्चर भी थोड़ा वो हो रहा था, टेंशन था, थोड़ा पेन था। तो मैं सुबिन के बारे में सुबिन को बता भी दूं कि सुबिन के साथ अभी हमें फुट असेसमेंट करना है। जब ये लेटा था तो हमने देखा कि इसकी बैक में बहुत ज़्यादा ऐसी दिक्कत नहीं, थोड़ा सा इम्बैलेंस है। तो थोड़ा मेरा कहने का मेरे नज़रिए से, क्योंकि हम बहुत ज़्यादा इम्बैलेंस देखते हैं इसलिए मैं थोड़ा बोल रहा हूँ, बट थोड़ा भी निगलेक्ट तो नहीं किया जा सकता है ना, बट बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट नहीं है। इसको हम बहुत अच्छे से अगले 2-4 सेशन में ट्रीट कर सकते हैं। बट ये हुआ क्यों, ये रीज़न बहुत इंपॉर्टेंट है सबको समझने की। पहले तो अगर डिजिटल मार्केटिंग पे वाला लड़का है, बैठता है, तो उसकी नेक और स्पाइन में चेंजेस ज़्यादा होने चाहिए थे मेरी नज़र से, बट इसने अपनी हेल्थ को बहुत अच्छा मेंटेन किया है। तो मुझे ऐसी कोई भी चीज़ नज़र नहीं आ रही है। हाँ, इसके जो कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे इस टिश्यूज़ के, मसल्स के, वो ज़रूर रिजिडिटी की तरफ नज़र आ रहे हैं। वो सिम्टम्स हैं जिनको हमें ठीक करने की ज़रूरत है, और आपको आगे ज़्यादा एक्टिव रह के एक्सरसाइज करने की ज़रूरत है। हम सब एडजस्टमेंट से सारी चीज़ें खोलेंगे और आपको रिलीफ करेंगे, और फिर आपके पाँव को एक बार असेस करेंगे, कहीं पाँव की वजह से तो नहीं आ रहा, शायद कुछ और रीज़न ही कुछ और हो। तो हम इस चीज़ को व्यूअर्स दिखाएंगे और समझाएंगे कि आपको ये सारी चीज़ें क्या होती हैं। आइए सुबिन लेटेंगे। हैंड्स डाउन, रिलैक्स। एंड बहुत अच्छा सा इसका पीछे से स्कैपुलर मसल्स हैं, बहुत अच्छे से मैं फील कर सकता हूँ। 19-20 या 19.5-20 का डिफरेंस है, बहुत ज़्यादा नहीं है। राइट की तरफ टिल्ट कर रहा है, तो वही मैंने ये पोर्शन में देखा था कि ये मसल थोड़ी सी उठी हुई थी, क्योंकि हल्का सा बेंड की वजह से यहाँ पे प्रेशर आ रहा था, मसल थोड़ी सी चौड़ाई में बढ़ गई थी। कमर में सिर्फ रिजिडिटी यानी टाइटनेस के अलावा मुझे कुछ नज़र नहीं आ रहा था, जो मेरा मानना है शायद ये खेलता कूदता होगा, जिसकी वजह से इसके पाँव में थोड़े बहुत चेंजेस नज़र आ रहे हैं। इसको मिला लेंगे, और ये हम देख सकते हैं, आप भी देखिए व्यूअर्स, इसका राइट पाँव अंदर की तरफ एड़ी कितनी ज़्यादा जा रही है कंपेयर टू द लेफ्ट। तो थोड़ा बहुत इम्बैलेंस पाँव में है। अब वो खड़े रहने पे कैसा नज़र आता है हम असेसमेंट में देखेंगे। तो मैं आपको एडजस्टमेंट दिखाता हूँ। पहले इसका थोरेसिक वर्टिब्रास को खोलते हैं कि कितना खुलेगा। पेल्विस थोड़ा सा एंटीरियरली आगे की तरफ रोटेटेड है, वो हमने फील किया है। अब इसके नेक के एडजस्टमेंट करेंगे। इजी, रिलैक्स, इजी। थोड़ा सा स्टिफनेस इसके नेक में है, और आओ सुबिन, अब कैसा फील हो रहा है? थोड़ा खड़े होकर देखो। अच्छा, हाँ, ये थोड़ा सा eased out है। हाँ, eased out. Yeah, so it was like really well. I did not expect this here वैसे. So और जो टेंशन था वो बहुत relieved है, and I could understand my problem with this machine, and he explained it very well. So yeah, guys, I recommend coming. So let's try and treat you as maximum possible. Thank you. So friends, आप लोगों को भी अगर कोई भी क्वेश्चन हो अपने पोस्चर से रिलेटेड, आपकी बैक पेन से रिलेटेड, बैक पेन को निगलेक्ट ना करें। शायद इसको इतनी दिक्कत नहीं रही होगी जितना कि बताने के लिए आया है, क्योंकि हम बहुत सारे डिफरेंट तरह की प्रॉब्लम्स देखते हैं, डिफरेंट तरह के लोग देखते हैं। हमें उनकी बात करने से पता चल जाता है, उनको टच करने से पता चलता है। सुबिन को देख के हमें पता चल रहा था कि इतनी दिक्कत नहीं थी।
बट थोड़ा सा कुछ था जो हमें फाइंड आउट करना था जिसकी वजह से ये हो रहा है, वो हमने पता किया इसके फुट की वजह से है। इसका इम्बैलेंस थोड़ा बहुत है जो अगर ठीक नहीं करेंगे तो आने वाले टाइम में बढ़ सकता है। सो फ्रेंड्स, आपको कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी क्वेरी हो, प्लीज़ हमसे पूछ सकते हैं, हमारे रिसेप्शन पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर करें। थैंक यू।